सर्दियां शुरू होते ही 7 स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर इंपोर्टेड हीटर की वैरायटी पहुंच चुकी है, जिसमें आपको हीटर की मुख्तलिफ वैरायटी मिल जाएगी। तो आज हम आपको एक छोटे से हीटर का रिव्यू करवा रहे हैं, जिसकी क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है और इसके अलावा इसकी जो है हीट जो है वो भी बहुत ही बेहतरीन है। बैक साइड में देख लें कितना बड़ा इसके अंदर फैन लगा हुआ है और 4 से 5 मिनट में आपके रूम को जो है फुल गर्म कर देगा। इसकी शेप चेक कर लें, इसकी जो है क्वालिटी चेक कर लें, बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है। और इसमें आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, थर्मोस्टेट का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसका जिस तरह एसी का थर्मोस्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं, इसका भी आप टेम्परेचर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको फैन का ऑप्शन मिल जाता है, गर्मी में भी चला सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको जो है हीट के ऑप्शन मिल जाते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 8,500 का।